अभी छींक को जबरदस्ती रोका है। ऐसा लगता है जैसे सिर फट जाएगा। और पता है, अगर आप जोर लगाकर छींक रोकते हैं तो आपका कान का पर्दा फट सकता है। हाँ, ये मजाक नहीं है, सच में होता है। दबाव इतना ज्यादा बनता है कि नाक से हवा निकलने की बजाय अंदर ही पॉप हो जाती है। एक आदमी ने यूके में छींक रोकी और उसकी गर्दन की हड्डी टूट गई थी। तो भाई, अगली बार जब छींक आए तो खुले दिल से छींकना। शर्म से नहीं, जान से जा सकते हो।